गाइस अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि OBS स्टूडियो जो स्क्रीन रिकॉर्डर है उसमें से हिसिंग साउंड कैसे हटाया जाए। हटा तो नहीं सकते, जैसे थोड़ा सा इम्प्रूव हो सकता है। जो भी हमारे माइक के पीछे से जो भी, अगर आप स्ट्रीमर है, लाइव वीडियो करते हैं, अगर आप करते हैं, तो अगर आप जो ये वीडियो आप देख रहे हैं वो भी इसी स्टूडियो से रिकॉर्ड की गई है। और अगर आप चाहते हैं कि मेरी लाइव स्ट्रीम में कोई पीछे से हिसिंग साउंड ना आए ज़्यादा, जैसे करके जो भी साउंड आ रहा होता है पीछे से वो ना आए, तो आप इस सेटिंग्स कर लें कुछ जो मैं बता रहा हूँ। तो चलें शुरू करते हैं। हम स्क्रीन पे आ चुके हैं, देखें। मैं जैसे ही खामोश हुआ, ये माइक को देखिएगा, यहाँ पे जो माइक है यहाँ देखिएगा, आवाज़ बंद हो गई है ना। सबसे पहले आप यहाँ पे आके एडवांस ऑडियो प्रॉपर्टीज़ में आएंगे, और आपके पास जो भी हेडफोन हो, एयरपीस हो, जो भी आपके पीसी से कनेक्टेड हो, उसे अपने कान में लगा के यहाँ पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे माइक ऑक्स में मॉनिटर एंड आउटपुट पे, मॉनिटर ऑफ वगैरह पे नहीं क्लिक करेंगे, मॉनिटर एंड आउटपुट पे क्लिक कर देंगे और ओके कर देंगे, क्लोज करेंगे इसको। फिर देखेंगे कि जैसे हम ये वाला फील्ड, ये सेटिंग अप्लाई करेंगे, तो आपके जो आप अपने माइक में बोलेंगे वही आपके कान में आके और सुनाई देगा, जो आप रिपीट करेंगे वही रिपीट होगा यहाँ पे। और फिर यहाँ पे सेटिंग में, यहाँ सेटिंग का बटन होगा या तो फिर थ्री आइकन होंगे, इसी पे वापस क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे। प्रॉपर्टीज़ में जाके आप अपना माइक सेलेक्ट कर लें, जो भी आपका माइक हो वो आप सेलेक्ट करके ओके के बटन पर क्लिक कर देंगे। ये तो हमारी बेसिक सी सेटिंग थी, ये तो हमने कर ली। अब आप बोलेंगे अरे ये तो हिसिंग साउंड नहीं हट रहा। देखेंगे अभी जैसे मैं खामोश हो जाऊँगा मेरी माइक बंद हो जाएगा, बिल्कुल देखिएगा। देखें किसी चीज़ की भी आवाज़ नहीं है, तो वापस इस थ्री बटन में क्लिक करेंगे। ये आवाज़ क्यों नहीं आ रही पीछे से, इसीलिए अब मैं आपको बताऊँ। इस पे ही क्लिक करेंगे, देखें जैसे ही आप देखेंगे, देखें मेरे पास चार के चार फिल्टर्स अप्लाई हुए हैं। अच्छा, अब देखें मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। मैं पहले सबसे पहले इन सबको डिलीट करते हैं, रिमूव, इसको भी रिमूव करते हैं, डिलीट। इसके राइट क्लिक करके रिमूव, ये रिमूव हो गया, और इसको भी रिमूव करते हैं और रिमूव हो गया। अब साउंड देखें किस तरह से आ रहा है आपका साउंड, अब सुनिए 2 मिनट। ये नोट कर रहे हैं ना, ये देखें। अब इस फिल्टर को अप्लाई करते हैं। सबसे पहले हम फिल्टर अप्लाई करेंगे। यहाँ पे फिल्टर अप्लाई करने के लिए यहाँ देखें प्लस का आइकन बना हुआ है, प्लस के आइकन पे क्लिक करने करेंगे जैसे ही, तो सबसे पहले आ करेंगे नॉइस सपोर्जन। इसके ऊपर क्लिक करके ओके पे क्लिक करेंगे। देखें जो साउंड आ रहा था वो बंद हो गया, देख रहे हैं आप। जो भी साउंड आ रहा है वो बंद हो गया है, बंद हो गया है ना साउंड। तो फिर इसके बाद दूसरी सेटिंग हम करेंगे, यहाँ पे वापस प्लस के आइकन पे क्लिक करके कंप्रेसर पे क्लिक करेंगे। कंप्रेसर कंप्रेसर पे क्लिक करके ओके करेंगे। ओके करने के बाद आप अपना रेशो जो भी सेलेक्ट करना चाहें वो कर लीजिएगा यहाँ पे। और जैसे कि हम रेशो बढ़ाएंगे, रेशो आप ऐसे आगे पीछे करके सेलेक्ट कर लीजिएगा। ओके, और बाकी सेटिंग हम करते हैं। ये जो भी आउटपुट गेन से होगा, अब देखें मैं चीखूंगा तो ये लाल पे जा रहा है, लाल। तो ये लाल पे मत जाना चाहिए, ये लाल पे नहीं जाना चाहिए। इसको अपने हिसाब से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब देखें मैं जैसे ही कम करता जा रहा हूँ, ये पीछे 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 हो गया। अब बढ़ाऊंगा, और जैसे बढ़ा रहा हूँ रेड रेड पे जा रहा है, तो हम अपने हिसाब से इसको सेलेक्ट कर लें। मेरे पास ये तो 1 dB के हिसाब से काम कर रहा है, और वो सही भी है, अच्छा भी काम कर रहा है, बुरा नहीं है।
मैं इसको यहाँ पे 1 पे रख देता हूँ। ये हो गया 1 dB, यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लिया। अब इसके बाद 4 सेटिंग्स करेंगे हम टोटल। अब तीसरी सेटिंग फिर जाने पड़ते हैं। तीसरी सेटिंग है इसमें लिमिटर। लिमिटर पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। थ्रेशोल्ड और रियलाइज है। थ्रेशोल्ड से मुराद, थ्रेशोल्ड देखिए अभी हम अप्लाई कर लेते हैं आपके सामने। देखिए आवाज़ यहाँ पे कम हो रही। अब जैसे इसको बढ़ाऊंगा ये रेड पे नहीं आना चाहिए, बिल्कुल भी रेड पे। ये रेड पे आ गया तो काम खराब। मैं यहाँ पे रख देता हूँ -680 पे। मेरे पास -680 पे पड़ा हुआ था। और सही रियलाइज इस पे देखें। हेलो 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 देखें, रेड को टच कर रहा है। तो ये रेड को टच बिल्कुल भी मत करना सही। तो मैं 60 ms में बस पड़ा हुआ था, तो उसको 60 पे ही रख देते हैं हम। आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा जो आपको बेहतर लगे। और मेरे यहाँ मेरे माइक पे यही सही अच्छा से काम कर रहा है। इसको बढ़ा देते हैं, यहाँ से बढ़ा देते हैं, इसको हटा के 60 देखते हैं। ओके सही। वापस हम चले जाते हैं ऑडियो फिल्टर गलती से, सॉरी। और यहाँ पे वापस हम 3 फिल्टर हमारे हो गए अप्लाई। और प्लस के आइकन पे वापस क्लिक करेंगे और नॉइज गेट। अब देखेंगे ना हल्का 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 सा जो बढ़ रहा है ये, तो नॉइज गेट हल्का सा हिसिंग साउंड आ रहा होगा फिर भी। तो जैसे हम नॉइज गेट अप्लाई करेंगे तो वो हिसिंग साउंड जो भी होगा वो भी हट जाएगा। तो नॉइज गेट को हम अप्लाई करते हैं। अच्छा नॉइज गेट को जैसे अप्लाई करेंगे ये आप अपने हिसाब से क्लोज ओपन थ्रेशोल्ड को अप्लाई करेंगे। जैसे देखें हेलो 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 हेलो, और फट भी रहा है थोड़ा सा माइक आपका। तो हम इसको रख लेते हैं -32 पे। मेरे पास 32 पे पड़ा हुआ है ये सही। और ये ओपन थ्रेशोल्ड, अब इसको देखें देखिए फट रहा है। आप कुछ भी बोलेंगे आपकी आवाज़ कट कट के आ रही है, कट कट के आएगी। ठीक है, तो आप इसको अपने हिसाब से सेलेक्ट कीजिएगा, सेट कर दीजिएगा। अच्छा ये अट्रैक्ट टाइम है, होल्ड टाइम, इन सेटिंग्स को बिल्कुल भी मत छेड़िएगा और बाकी इसको क्लोज कर दें। ये आपके माइक की सेटिंग हो गई बिल्कुल। और आप अपने माइक पे जो भी करना चाहें कर सकते हैं। और डिस्प्ले डिस्प्ले कैप्चर पे यहाँ पे जो भी आप कैप्चर करना चाहें वो आप कर लीजिए। ठीक है, उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये वाली वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वाली वीडियो में से कुछ भी सीखने को मिला तो हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर आप इसके अलावा कुछ और चीज़ पे कुछ भी देखना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर अपनी राय का इज़हार कीजिएगा। और थैंक यू, बाय बाय। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपसे मैं दूसरी बार फिर कह रहा हूँ थैंक यू, बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।